जय सिया राम खांसी की बेहतरीन दवा बना रही है। आइए सीखते हैं कैसे बनती है ये। तो इसके लिए माँ ने अदरक ले लिया है, इसके पतले पतले टुकड़े करके उसको थोड़ा सा पाउंडर से पाउंड किया है और इसके ऊपर काली मिर्च हल्का सा पाउंड करके डाला है। अब देखते हैं, यहाँ थोड़ी सी कढ़ाई गैस पे है और यहाँ जड़ी बूटी विशेषज्ञ अपनी जड़ी बूटियाँ लेके, और जड़ी बूटी इसमें है सिर्फ क्लोव्स, सारे लौंग को किया जा रहा है और ये मिश्री, शुगर क्रिस्टल्स, लोढ़ी से इसको तोड़ा जा रहा है, सिलबट्टे वाली लोढ़ी अभी भी है। तो बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना है, इसको थोड़ा बड़ा बड़ा ही रखना है, चीनी भी नहीं करना है इसको। देखिए साइज। अब कढ़ाई में घी, शुद्ध घी डाला गया है। क्वांटिटी अराउंड 5 टेबल स्पून। घी के गर्म होते ही ये सारी जड़ी बूटियाँ, अदरक, काली मिर्च, लौंग, ये देखिए घी में बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है। मिश्री, और अब ये मिश्री गई है अंदर। और अब इसको उतार लिया गया है। अच्छी खुशबू आ रही है और इस तरह से आप इसको कढ़ाई में डालेंगे और जब भी खाना घी के साथ खाइए। हाँ, गर्म करके घी के साथ चलिए। Thank you, Ma. And this is the final product, meant to be eaten like this with ghee. आप देख सकते हैं और ये बहुत अच्छा लगता है खाने में।